ससुराल में आके मछली पकड़ रहे हैं। आखिरकार इन्होंने पकड़ लिया। विक्ट्री! मैंने मछली पकड़ ही लिया। कम से कम 1.5 किलो की मछली है, देख सकते हैं आप। ये ससुराल में आए हैं, आज जो मछली पकड़े हैं ना वही उनको खिलाएंगे। देख, बहुत लकी हैं आप। बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो ससुराल में आके ये सब करते हैं। पूरा वो अपना हाथ से भागा। वो मुर्गा जो कटा रहे हैं पुलिस के काम मछली छोड़ रहा है। ये चंदन भैया ससुराल जाना नहीं चाहते हैं।